हेलो। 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 नमस्कार सर। नमस्कार। मैं आपका यूट्यूब पर बिग फैन हूँ। ओके। तो मैंने आपके बैकयार्ड में 3 चीजें रखी हैं। बैकयार्ड में हाँ जी। क्या क्या है? वो मिर्ची, आलू और अच्छा। अखरोट। अच्छा। तो आप उसको कैसे हिट करेंगे? अगर आपने सही निशान पर हिट किया तो मैं आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लूंगा। ओके। तो इनको हिट करना तो आसान है। मैं इनको हिट करूंगा अपनी एयर राइफल के ऊपर मोबाइल कैम लगा के। ओके। चलिए देखते हैं कैसी वीडियो बनती है ठीक है। और शायद आपको पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके। ओके। बाय बाय। हैव अ नाइस डे वीडियो। ओके। बाय बाय। तो बैकयार्ड में जाके देखना ही पड़ेगा कि क्या रखा है। चलो करते हैं शूट। अच्छा, वहाँ रखे हैं उसने। ये क्या क्या है यहाँ पर? एक तो नज़र आ रही है मिर्ची, एक अखरोट और वहाँ पर पीछे जाके एक पोटैटो। तो आज की वीडियो में मैंने ये जुगाड़ किया हुआ है। इस जुगाड़ से इस होल्डर के साथ अपने मोबाइल फ़ोन को अटैच किया है। देखते हैं अगली की आने वाली फुटेज आगे से किस तरह की फुटेज आती है। चलिए एंजॉय करते हैं।
हमने इन तीनों चीज़ों को हिट किया है। थोड़ा सा मेरा जो आयरन साइड थी थोड़ी हिल गई थी, इसकी वजह से मुझसे निशाना नहीं लग रहा था। ये हाल हुआ है हमारे मिर्ची, और ये जो अखरोट है वो 2 हिस्सों में चला गया, और ये पोटैटो फर्स्ट शॉट में ही हिट हो गया था। देखिए, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू वेरी मच।